नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप लोग देख रहे हैं हमारा एक्सकवेटर चल रहा है, जो कि दोस्तों हम लोग रिटेलिंग वॉल की खुदाई कर रहे हैं यहाँ पे। और अगला जो हमारा वीडियो बनेगा तो वो रिटेलिंग वॉल के फाउंडेशन से संबंधित बनेगा। अभी खुदाई करके दोस्तों इसका लेवल लिया जाएगा। आफ्टर लेवल के बाद में इसमें एक पीसीसी कर दी जाएगी 100 mm की, और उसके बाद यहाँ पर दोस्तों 8 मीटर 200 की लंबाई में रिटेलिंग वॉल बनेगी। रिटेलिंग वॉल की हाइट दोस्तों लगभग 7.5 मीटर के आसपास होंगी, और नीचे से रिटेलिंग वॉल की थिकनेस जो होगी दोस्तों मोटाई 800 mm से चालू होगी और ऊपर जाके 400 पे खत्म करेंगे हम। और वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय।